हेलो बच्चों, तो ये देखो आज मैं बनाने वाला हूँ यहाँ पर एक नदी और यहाँ पर एक ओवर ब्रिज बनाने वाला हूँ। तो चलो वीडियो को लाइक कर दो। देखो वहाँ से यहाँ तक अपना मेन रोड है और बीच में यहाँ अपना नदी बनेगा और ओवर ब्रिज बनेगा। देखो यहाँ अपना सारा कुछ है, ये देखो अपना जंगल वंगल बहुत कुछ। तो वीडियो को लाइक कर दो। चलो फटाक से अपना गाड़ी निकालते हैं गैरेज में से और यहाँ अपना ब्रिज बनाने के लिए सामान लेकर आते हैं। चलो।